बरे रामचंद्र की जय। बाल चरित चहुबंधु के बनज विपुल बहुरंग। नृपरानी परिजन सुकृत मधुकर बारी बेहंग। सियावर रामचंद्र की जय। चारों भाइयों के जो बाल चरित हैं वे ही इसमें खिले हुए रंग बिरंगे बहुत से कमल हैं। महाराज श्री दशरथ जी तथा उनकी रानियों और कुटुंबियों के सत्कर्म पुण्य ही भ्रमर और जल पक्षी हैं। सिए स्वयंवर कथा सुहाई। सरित सुहावनी सोच बिछाई। नदी नाव पटु प्रश्न अनेका। केवट कुशल उतर विवेका। श्री सीता जी के स्वयंवर की जो सुंदर कथा है वहीं इस नदी में सुहावनी छवि छा रही है। अनेकों सुंदर विचारपूर्ण प्रश्न ही इस नदी की नावें हैं और उनके विवेक युक्त उत्तर ही चतुर केवट हैं। सुनी अनुकथन परस पर होई। पथिक समाज सोहे सरि सोई। घोर धार भृगुनाथ ऋषानी। घाट सुबद्ध राम बरवानी। इस कथा को सुनकर पीछे जो आपस में चर्चा होती है वहीं इस नदी के सहारे सहारे चलने वाले यात्रियों का समाज शोभा पा रहा है। परशुराम जी का क्रोध इस नदी की भयानक धारा है और श्री रामचंद्र जी के श्रेष्ठ वचन ही सुंदर बंधे हुए घाट हैं। सानुज राम विवाह उछाहू। सो शुभ उमग सुखद सब काहू। कहत सुनत हर सही पुल काही। ते सुकृति मन मुदित नहाही। भाइयों सहित श्री रामचंद्र जी के विवाह का उत्सव ही इस कथा नदी की कल्याणकारिणी वाण है जो सभी को सुख देने वाली है। इसके कहने सुनने में जो हर्षित और पुलकित होते हैं वे ही पुण्यात्मा पुरुष हैं जो प्रसन्न मन से इस नदी में नहाते हैं। राम तिलक हित मंगल साजा। परब जोग जनु जुरे समाजा। काई कुमति के कई केरी। परिजासु फल विपति घनेरी। श्री रामचंद्र जी के राज तिलक के लिए जो मंगल साज सजाया गया वहीं मानो पर्व के समय इस नदी पर यात्रियों के समूह इकट्ठे हुए हैं। कैकेयी की कुबुद्धि ही इस नदी में काई है जिसके फलस्वरूप बड़ी भारी विपत्ति आ पड़ी। समन अमित उत्पात सब। भरत चरित जपि जाग। कलि अघ खल अवगुण कथन। ते जल मल बग काग। सियावर रामचंद्र की जय। संपूर्ण अनगिनत उत्पातों को शांत करने वाला भरत जी का चरित्र नदी तट पर किया जाने वाला जप यज्ञ है। कलयुग के पापों और दुष्टों के अवगुणों के जो वर्णन हैं वे ही इस नदी के जल का कीचड़ और बगले कौए हैं। सियावर रामचंद्र की जय।